क्या आप जानते हैं बॉलीवुड के कुछ सबसे आइकॉनिक गाने असल में कव्वाली स्टाइल से इंस्पायर्ड हैं, लेकिन इनमें से एक गाना ऐसा है जिसे सुनकर आज भी लोगों को गूज़बम्प्स आ जाते हैं। और नंबर 1 वाला गाना तो हर म्यूजिक लवर की प्लेलिस्ट में जरूर मिलता है, तो वीडियो पूरा देखना क्योंकि ये है इंडिया के 5 सबसे बेहतरीन कव्वाली इंस्पायर्ड गाने। नंबर 5 पर है उल्फाया तो। नंबर 4 पर पर्दा है पर्दा। अपनी सूरत दिखा दे समा खूबसूरत बना दे नहीं तो तेरा नाम लेके। नंबर 3 पर है हर दो छोड़ी में। नंबर 2 पर है ख्वाजा मेरे ख्वाजा। और नंबर 1 पर तुमसे मिलके दिल का है जो हाल। तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू तारा लाइफ। तो तारा लाइफ में आज मैं करने जा रही हूँ, बहुत रिक्वेस्ट वीडियो है ये, बहुत ही मोस्ट रिक्वेस्टेड रहता है सबका इसलिए दी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसलिए दी। Actually, I haven't played that.
Are you having trouble focusing the right people? Indian weddings are all about money counts. एक टाइम था जब बादशाह नैनी सिंह को ड्रोन करते हुए अपने लाइफ कॉन्सर्ट में कुछ ऐसा बोल दिया था। लेकिन 2025 में हनी सिंह ने ऐसा बड़ा कमबैक मारा है कि बादशाह की तो बोलती ही बंद हो गई है और हनी सिंह ने ऐसे बैक टू बैक गाने ड्रॉप किए हैं जिस पर लोगों ने भर के रील बनाया है। तो चलिए देखते हैं किस सॉन्ग पर लोगों ने सबसे ज्यादा रील बनाया है और इस लिस्ट में एक सॉन्ग ऐसा भी है जो भी हाल ही में रिलीज हुआ है। तो सबसे पहले नंबर 5 पर शॉपिंग लिस्ट, जिसमें अभी तक 2 लाख से भी ज्यादा रील्स बन चुके हैं। नंबर 4 पर चिलगम, जिसमें अभी तक 5 लाख से भी ज्यादा रील्स बन चुके हैं। नंबर 3 जिसमें 13 लाख से भी ज्यादा रील्स बन चुके हैं। नंबर 2 पर लाल परी, जिसमें 17 लाख से भी ज्यादा रील्स बन चुके हैं। और नंबर 1 पर आदत, जिसपे 1 लाख से भी ज्यादा रील्स बन चुके हैं। एक टाइम था जब बादशाह नैनी सिंह को तो आज हम सिखाएंगे पड़ोसी के घर से पड़ोसी के पैसे कैसे चुराएं। सबसे पहले बड़ा सा सूटकेस उठा लीजिए क्योंकि बहुत पैसे चोरी होने वाले हैं। अब पड़ोसी घर में हल्ला बोलिए। हल्ला बोलने के बाद बाथरूम तक एक पैर से जाएं। बाथरूम में जाने के बाद शावर का ऑन कर दीजिए। क्या पानी ठंडा है? इसका मतलब इन्होंने मेलोडी क्वीन श्रेया घोषाल और रीमिक्स क्वीन नेहा कक्कड़ ने जो रियलिटी शो में लता मंगेशकर को ट्रिब्यूट देते हुए एक प्यार मम्मी मैं भूल गया वो क्या? नहीं सैंडविच तो खा ले, लेकिन लास्ट में तो आलू मिलेगा ना बटर लगा के, वो मैं तो नहीं समोसा तो खा ले, विजय थालापति सीएम बनने के बस 2 दिन बाद त्रिशा के लिए एक ऐसा स्पेशल परमिशन दे दिए जो आज से पहले कभी नहीं था। इतना देव तमिलनाडु में क्या है कि वहाँ के एक्टर्स को लोग भगवान की तरह मानते हैं और इसीलिए वहाँ पे जब भी किसी बड़े I hope रिलीज होती है तो वहाँ पे स्नीजिंग वीडियो रात में 2 बजे थोड़ा अच्छा लगा हो क्योंकि बड़े सुबह वाले शोज में एक बट के फैदर से मुझे करना है। जो हमारा जो घर में बट है ना उसका फैदर लेके मैं करती हूँ, ठीक है। और चलिए नेक्स्ट वीडियो की अपलोडिंग करती हूँ और इसकी भी अपलोडिंग करूँगी। बाय बाय, टेक केयर।